Start reading your answer about the difference of Himalayan river and peninsular rivers. First, the Himalayan rivers originate from the glaciers of snow-capped peaks of Himalayas, so they are perennial, whereas the peninsular rivers are seasonal in nature as they are monsoon-fed rivers. Second, the Himalayan rivers have longer course, whereas the peninsular rivers are shorter with less volume of water. Third, the Himalayan rivers perform intensive erosional and depositional activities and wake variety of landforms like meanders, lakes, floodplains, etc. The peninsular rivers have less erosional and depositional activity. Fourth, the Himalayan rivers flow through even land, so they are more navigable. The peninsular river flow through uneven land. Fifth, the main example of Himalayan rivers are Ganga, Yamuna, Ghagra, Gandak, Kosi, etc. The major peninsular rivers are Narmada, Tapi, Mahanadi, Godavari, Krishna, Kaveri, etc. Okay, and this answer is quite complete. If you learn this answer and you write all the points, you will get 5 by 5. So once again, you just revise the difference between Himalayan rivers and peninsular rivers. Listen carefully. How will you will compare the Himalayan rivers with the peninsular rivers? As it is clear by its name, the rivers originating from the Himalayas are known as Himalayan rivers, and they originate from the snow-capped peaks and the glaciers of the high mountain range. So they are perennial in nature. Perennial means they have water throughout the year. There is no shortage of water in these rivers in any month of the year. Then second is the peninsular rivers. Peninsular rivers originate from the peninsular plateau and which are seasonal in nature because they are mostly rain-fed. Rain-fed means they get water only during the monsoon season. Second point, that the Himalayan rivers are more longer and they have more volume of water also. The peninsular rivers are shorter in length and thus the volume of water is also less. Okay, so this is the second point. And the third point is the Himalayan rivers perform more erosional and depositional function. More erosional and depositional function. So they form various types of landforms like meandering of the river, floodplain, deltas, and gorge in the upper course of the river, etc. That means they form different types of landforms. Landforms may be of erosional type or depositional type. Okay, there are some landforms which are formed by the erosional activity of river. So they are known as erosional landforms. And some landforms are made due to the depositional work of river. So they are known as depositional landform. For example, meandering of the river is also a depositional. And then floodplain deltas are the example of depositional feature of river. You will write in short, not in such so much detail. And then the Himalayan rivers flow through smooth land or plain land. So they are mostly navigable. Navigable means boats, steamers can sail in that water throughout the river of the Himalayan origin. But the rivers of peninsular India are flowing through uneven land, so they are not so much navigable, right? And in the last point, you have to mention about the names of the rivers, names of the Himalayan rivers and names of the peninsular rivers. So at least 5-6 examples should be given here. The main Himalayan rivers are Ganga, Yamuna, Ghagra, Gandak, Kosi, etc. And the major rivers of peninsular plateau are Narmada, Tapi, Mahanadi, Godavari, Krishna, Kaveri, etc. Okay? So here some words are there. Meanders, then Oxbow Lakes, which I had explained yesterday also. Again, you see in the map given. Map, not map. In fact, it is a diagram. This is a diagram. This is not a map.
This is a diagram showing meandering of river. When the river flows in turning manner like this, this is known as meandering of river. When the river forms curves, large loops, and then flows. So this turning, sharp turning like serpentine is known as meandering of river. So meandering is more common in the flat land. Where the land is flat, there is more and more meandering of river. ये बात समझ गए ना, ये नदी जो है अपनी घुमावदार रास्ते से चलती है, बिल्कुल एक सांप की तरह ऐसे ऐसे घूम घूम के चलती है इस तरह से, तो इसको क्या कहते हैं, meandering of river. Every turn of the river is known as meander. And meander takes place only in the flat land. जितना ज्यादा फ्लैट लैंड होगा उतना ही ज्यादा meandering होगा, और जितना ज्यादा स्लोप होगा, अगर रिवर हाई माउंटेन से आ रही है तो वो स्ट्रेट बहेगी, ठीक है ना, लेकिन जब जैसे जैसे वो प्लेन लैंड में आ जाएगी उसका मियांडरिंग शुरू हो जाएगा, मींस टर्निंग कोर्स ऑफ द रिवर विल स्टार्ट, एंड दिस टर्निंग कोर्स आल्सो लीड्स टू लेक, है ना. सपोज करो यहाँ पे इस तरह का पहले टर्निंग हुआ होगा और ये पोर्शन अलग हो गया, और जो मेन कोर्स है वो ऐसे रास्ता बना ली, देख रहे हो डायग्राम में, तो ये जो छोड़ा हुआ पार्ट हो गया रिवर का, इसमें वाटर रह जाता है, तो ये एक नेचुरल लेक बन जाता है, इसी को कहते हैं ऑक्सबो लेक, ठीक है. कल बताए थे ना, आज कुछ बच्चे जो कल नहीं अटेंड कर पाए थे उनके लिए है कि ऑक्सबो लेक कैसे बनता है. ऑक्सबो लेक्स आर फॉर्म्ड बाय द मियांडरिंग ऑफ द रिवर्स मोस्टली इन इट्स लोअर कोर्स, ठीक है ना. इसके ये लोअर कोर्स है ना रिवर का. रिवर के कितने कोर्स हैं? थ्री कोर्सेस हैं. जब ये माउंटेन में फ्लो करता है तो इसका अपर कोर्स हुआ, माउंटेन के बाद प्लेन लैंड में एंटर किया तो ये इसका मिडिल कोर्स हो गया रिवर का, और मिडिल कोर्स से भी आगे बढ़ा जब वो सी में ड्रेन होने के नजदीक पहुंच गया, तो ये जो लास्ट वाला पार्ट है रिवर का इसको कहते हैं लोअर कोर्स. So the whole course of river is divided into three parts, the upper course, the middle course, and the lower course. And meandering is more and more in the lower course. It is also in the middle course, but more meandering is taking place in the lower course. And in the upper course, the river flows almost straight due to steep slope of land. समझ गए इतनी बात? बताओ. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. मियांडरिंग का मतलब समझ गए, रिवर के तीन कोर्स को समझ गए, अपर कोर्स, मिडिल कोर्स और लोअर कोर्स. इसी तरह से रिवर के तीन फंक्शन भी होते हैं, इरोजनल फंक्शन, ट्रांसपोर्टेशनल फंक्शन एंड डिपोजिशनल फंक्शन. इरोजनल मतलब रिवर जब कटाव करते चलती है अपने बेड का और अपने साइड का, है ना, इरोजन करते चलती है, तो वो हो गया उसका इरोजनल फीचर. इसमें क्या होता है, रॉक पार्टिकल्स निकलते जाते हैं और रिवर उसको अपने साथ बहा ले जाती है, तो बहाने के प्रोसेस को क्या कहते हैं, ट्रांसपोर्टेशनल वर्क. रिवर अपने लोड को बहुत दूर तक ट्रांसपोर्ट करके ले जाती है, तो इसको ट्रांसपोर्टेशनल फंक्शन कहते हैं. और बाद में रिवर इसको क्या करती है, डिपोजिशन करने लगती है सारे लोड्स को. जैसे रिवर में जितने सिल्ट और सैंड ये सब आ रहे हैं, हो सकता है कि वो इस तरफ जमा हो जाए, रिवर के इस तरफ वो जमा होने लगते हैं, तभी तो ये एक पोर्शन अलग हट गया, ठीक है ना. जहां जहां जमाव हो गया तो उस जमाव में वहां पे ऊंचाई बढ़ गई, और तब ये वाटर का ये एरिया सेपरेट हो गया, तो इस यहाँ पे ऑक्सबो लेक बन गया, और रिवर एक स्ट्रेट रास्ता अपना करके आगे बढ़ने लगी, तो इस तरह से ऑक्सबो लेक बना. ऑक्सबो लेक इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ डिपोजिशनल फीचर. देन डेल्टा, फॉर्मेशन ऑफ डेल्टा, डिपोजिशन ऑफ एलिवियल सॉइल इन ट्राइंगुलर शेप near the mouth of the river is known as delta. तो यहाँ पे जो ऐसे triangular shape में deposition हो रहा है, apex ऐसे ऊपर है और sea के तरफ उसका base है, तो इस तरह का triangular shape में जो soil का deposition होता है तो इसको कहते हैं delta. तो delta क्या हो गया, lower course में बना, और delta river के कौन से function का example हो गया, तो depositional function हो गया, ठीक है. depositional. अब देखो एक एक का example बताते हैं. जब रिवर इरोजन करती है तो डीप गॉर्ज बनते हैं, हाँ? यहाँ पे इसके बेड में, मतलब इसके नीचे बॉटम में, वाटर के नीचे नीचे और गहराई बनते जाती है, तो उसको क्या कहते हैं, डीप गॉर्ज.
और गॉज में दोनों तरफ वॉल जो है ना वो ऐसे वी नहीं रहेगा, कैसा रहेगा, वर्टिकल रहेगा, यू शेप वॉल रहेगा। माउंटेन का वॉल दोनों तरफ से ऐसे कैसा रहेगा, यू शेप, और बीच में रिवर फ्लो करते रहेगी, तो इसको गॉर्ज कहते हैं। तो गॉर्ज एक इरोजनल फीचर हो गया। तुम देखते हो ना माउंटेन के ऊपर वाटरफॉल गिरते रहते हैं, वाटरफॉल माउंटेन के ऊपर से आते हैं, तो वो भी इस सॉफ्ट रॉक इरोड हो जाता है और हार्ड रॉक बच जाते हैं। तो हार्ड रॉक के ऊपर से अचानक से रिवर नीचे की तरफ गिरती है तो वाटरफॉल बनाती है, तो वाटरफॉल भी इरोजनल फीचर हो गया। तो देखो इरोजनल फीचर का दो एग्जाम्पल देखें, गॉर्ज और वाटरफॉल, और ये रिवर वैली भी जो वी शेप वैली बनता है वो भी इरोजनल फीचर ही है। और आगे बढ़े हम तो फिर क्या देखते हैं कि अगर रिवर के दोनों साइड में सॉइल का डिपोजिशन हो जाता है, ऑन द बोथ बैंक ऑफ रिवर देयर इज हाई डिपोजिशन ऑफ सैंड एंड सिल्ट विच इज नोन एज लेवी, एल ई वी डबल ई, लेवी कहते हैं, है ना। यहाँ इसका नाम नहीं दिया हुआ है तुम्हारे बुक में, लेकिन रिवर के दोनों किनारे कैसे होते हैं, ऊंचे होते हैं कंपैरेटिवली, वहां सॉइल सैंड ये सब का जमाव हो जाता है, तो वो रिवर के दोनों तरफ बांध की तरह बन जाता है, तो उसको वो भी डिपोजिशनल फीचर में आता है। इसको क्या कहते हैं, लेवी, एल ई वी डबल ई, लेवी, रिवर के किनारे को लेवी कहते हैं। फिर अगर तुम लोअर कोर्स में आ जाओ तो क्या होता है कि यहाँ रिवर में वाटर बहुत ज्यादा है और लैंड कैसा है, फ्लैट है, तो फ्लैट लैंड में क्या होता है कि ये पानी दोनों तरफ बढ़ जाती है, भर जाती है, भर जाता है दोनों तरफ, तो क्या हो जाता है, फ्लड आ जाता है। When there is excess of water in the river, especially during rainy season, it causes flood on both sides of the river. Okay, when the water recedes back to the main stream, it leaves lot of alluvial soil there, which is known as floodplain. देखो floodplain क्या होता है, ये बिहार में बंगाल में बहुत बनता है, क्योंकि यहाँ पे फ्लड बहुत आते हैं, फ्लड आने से रिवर वाटर अपने दोनों किनारों को तोड़ते हुए बहुत दूर दूर तक लैंड में भर जाता है, और वही वाटर जब बैक होता है, वापस आता है मेन स्ट्रीम में, तो क्या छोड़ जाता है, अपने उस लैंड पे एलिवियल सॉइल छोड़ जाता है, तो उसी एलिवियल सॉइल को फ्लड प्लेन कहा जाता है। ये फ्लड प्लेन ना बहुत ही फर्टाइल होता है, उसमें बहुत एग्रीकल्चर होता है, तो फ्लड प्लेन लोअर कोर्स में ज्यादा बनते हैं, मिडिल कोर्स में भी बनते हैं फ्लड प्लेन, तो फ्लड प्लेन इज एन एग्जांपल ऑफ डिपोजिशनल फीचर। फिर आपको डेल्टा इज आल्सो एन एग्जांपल ऑफ डिपोजिशनल फीचर, समझ गए ना। तो तुम बताओ व्हाट आर द थ्री फंक्शंस ऑफ रिवर, हाँ, सबसे पहले इरोजनल फंक्शन और ट्रांसपोर्टेशन, तो एकदम शुरुआत से लेकर, शुरुआत मतलब सोर्स ऑफ रिवर से लेकर के उसका एंड मतलब माउथ ऑफ रिवर, सोर्स टू माउथ ऑफ द रिवर द ट्रांसपोर्टेशन एक्टिविटी टेक्स प्लेस, राइट। सो देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ फंक्शन, इरोजनल फंक्शन, ट्रांसपोर्टेशनल फंक्शन एंड डिपोजिशनल फंक्शन, ठीक है ना। तो अब तुम बताओ रिवर जहां से ओरिजिनेट होती है उस स्टार्टिंग पॉइंट को क्या कहते हैं, रिवर का सोर्स कहा जाता है, और जब जहाँ रिवर जहाँ एंड हो रही है वो क्या कहा जाता है, माउथ ऑफ द रिवर, यही पर देखो जो ये मेन स्ट्रीम रिवर की है ना, ये बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूटरीज में बट जाती है, मैंने बहुत सारे ब्रांचेस में बट जाती है, और सारे ब्रांचेस के बीच बीच में सॉइल का डिपोजिशन होता रहता है, इस तरह से एक ट्राइंगुलर शेप में एलिवियल सॉइल का डिपोजिशन हो जाता है, जो क्या कहा जाता है, डेल्टा, डेल्टा। सो डेल्टा इज अ डिपोजिशनल फीचर। नाउ यू नेम द थ्री कोर्सेज ऑफ रिवर, व्हाट आर द थ्री पार्ट्स ऑफ रिवर, जैसे देखो तुम रिवर गंगा का एग्जाम्पल देखो, गंगा जब गंगोत्री ग्लेशियर से स्टार्ट होती है और पूरे उसमें उत्तराखंड में फ्लो करते रहती है, तो वो उसका अपर कोर्स हो गया, मतलब माउंटेनस कोर्स हो गया,
और जब हरिद्वार से प्लेन लैंड में एंटर करती है तो वो उसका मिडिल कोर्स हो गया, हरिद्वार से लेकर के पूरे उत्तर प्रदेश तक क्या कहेंगे मिडिल कोर्स, और बिहार भी मिडिल कोर्स में ही आता है। और जो वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश है जहाँ गंगा फ्लो करती है तो वो उसका लोअर कोर्स हो गया। हाँ, ऐसे ही हम जान सकते हैं कि जब गंगा बिहार के बाद वेस्ट बंगाल में एंटर करती है और वेस्ट बंगाल से किस किस कंट्री में जाती है, बांग्लादेश में, बांग्लादेश। वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश जो है वो गंगा का लोअर कोर्स हो गया, ठीक है। उत्तर प्रदेश और बिहार उसका ये मिडिल कोर्स हो गया, और सबसे पहले उत्तराखंड जो है वो उसका अपर कोर्स हो गया। तो माउंटेनस कोर्स को ही अपर कोर्स कहते हैं, और प्लेन लैंड को, बीच वाले प्लेन लैंड को मिडिल कोर्स कहते हैं, और जो सी के पहले वाला प्लेन है उसको कहते हैं लोअर कोर्स। अब यहाँ क्या है, सी है, डेल्टा के बाद किस में मिल रहा है रिवर, सी में, ठीक है ना। सो दिस इज ऑल अबाउट द डिफरेंस बिटवीन द हिमालयन रिवर एंड पेनिनसुलर रिवर एंड अबाउट द कोर्स ऑफ द रिवर। मैम बिहार का सॉइल फर्टाइल नहीं है? हाँ बिल्कुल है, बिहार का लैंड बहुत फर्टाइल है, ये गंगा का मिडिल कोर्स है, ठीक है ना, बहुत ही फर्टाइल सॉइल है। ये तो हिस्ट्री में भी बताया गया। हाँ, बिहार के एग्रीकल्चर को ना बहुत ज्यादा डेवलप करने का पोटेंशियल है, अभी भी, अभी जितना एग्रीकल्चर होता है उससे भी कहीं ज्यादा प्रोडक्शन हो सकता है, अभी भी कोई कम प्रोडक्शन नहीं होता, और इसको भी हम कई गुना बढ़ा भी सकते हैं, अभी इसमें इतना पोटेंशियल है क्योंकि ये गंगा का फर्टाइल सॉइल है, रिवर वाटर की कोई कमी नहीं है। ये फोटो जो दिया हुआ है, ये पिक्चर, ये किस चीज का है बताओ, गॉर्ज, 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 आर जी, गॉर्ज, गॉर्ज स्पेलिंग याद कर लो, जी ओ आर जी ओ आर जी जी ओ आर जी। सपोज करो अगर तुमको एक ने, एक सेंटेंस में इसका आंसर लिखना पड़े तो क्या लिखोगे, गॉर्ज इज एन इरोजनल फीचर ऑफ द रिवर, गॉर्ज इज एन इरोजनल फीचर ऑफ द रिवर इन इट्स अपर कोर्स, इट इज इन द फॉर्म ऑफ यू शेप्ड वैली। हाँ, गॉर्ज इज एन इरोजनल फीचर ऑफ रिवर इन इट्स अपर कोर्स, इट इज कंपेयर्ड विथ यू शेप, सो इट इज नोन एज यू शेप वैली। यू शेप क्यों कहते हैं, क्योंकि इधर का वॉल और इधर का वॉल दोनों वर्टिकल है, वर्टिकल माउंटेन वॉल के बीच में ये रिवर फ्लो कर रही है, इसको यू शेप कहते हैं, गॉर्ज इज ऑलवेज यू शेप वैली, तो ये इरोजनल फीचर हो गया। अब ये बताओ, द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ड्रेनेज बेसिन इज द गंगा, अमेज़न, यहाँ पे अमेज़न ही होगा, ठीक है, सेकेंड में गंगा होगा, साउथ अमेरिका में है अमेज़न बेसिन। व्हिच रिवर हैज द लार्जेस्ट बेसिन इन इंडिया, गंगा। चलो अब यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं ड्रेनेज सिस्टम इन इंडिया। हाँ, इंडिया का फर्स्ट लार्जेस्ट तो यही है गंगा रिवर बेसिन, मैम सेकेंड लार्ज का है मैम ब्रह्मपुत्र, मैम सेकेंड नहीं, सेकंड नहीं, सेकंड तो वो होगा आपको सतलज, इंडस सतलज प्लेन, ओके। ये ब्रह्मपुत्र का प्लेन मेनली असम में है, बस इंडिया में उसका असम में प्लेन है, बाकी मेजर पार्ट फिर बांग्लादेश में चला जाता है। नाउ कम टू दिस टॉपिक, ड्रेनेज सिस्टम इन इंडिया। द ड्रेनेज सिस्टम ऑफ इंडिया आर मेनली कंट्रोल्ड बाय द ब्रॉड रिलीफ, रिलीफ का मतलब समझते हो ना, डिफरेंस ऑफ हाइट, ये माउंटेन कहाँ है, प्लेटो प्लेन, मतलब हाइट क्या है लैंड का, उस बात पे रिवर का फ्लो डिपेंड करता है। हाँ, तो और क्या था इसके सेकंड कॉलम में देखो तो, ये तो तुम लोग पढ़ चुके हो, नेक्स्ट पेज में आ जाओ। देखो ड्रेनेज पैटर्न, ड्रेनेज पैटर्न का मतलब होता है, ये एग्जाम में नहीं आएगा समझ लिए ना, लेकिन इसको हम लोगों को थोड़ा सा खाली इसका नॉलेज रखना है, जानकारी रखनी है कि ड्रेनेज पैटर्न का क्या मतलब होता है।
कि ड्रेनेज पैटर्न है ना, कि रिवर किस पैटर्न से फ्लो कर रही है। कुछ रिवर ऐसा पैटर्न बनाती है ना, ब्रांचेस ऑफ ट्री की तरह, कुछ ऐसे रेक्टेंगुलर पैटर्न बनाती है। हाँ, तो रिवर का जो टर्निंग है या रिवर का जो ट्रिब्यूटरी जो ज्वाइन कर रही है वो कहीं रेक्टेंगुलर मैनर में आती है तो कहीं राइट एंगल पर मिल रही है, ये ब्रांचेस ऑफ ट्री की तरह मिल रही है। तो कहने का मतलब कि फ्लो करते हुए रिवर वाटर का अलग अलग पैटर्न बनता है, तो इसी को कहते हैं ड्रेनेज पैटर्न। समझ गए? जैसे कोई अगर हाई एरिया है इस तरह का, ये डायग्राम देख रहे हो तुम लोग, सेंट्रल अपलैंड। यस मैम, यस मैम। तो ये हाई एरिया है, तो वहां से अगर स्प्रिंग्स निकलते हैं तो वो कैसे रिवर्स बनाएंगे, हर तरफ जाएंगे, हर डायरेक्शन में वहां से निकल रही है रिवर, क्योंकि हाई से लो की तरफ रिवर फ्लो करेगी। तो इस तरह के पैटर्न को हम रेडियल पैटर्न कहते हैं, कि जहाँ एक पॉइंट से हर डायरेक्शन में रिवर निकल रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि ये जो बीच का पॉइंट है वो कैसा है, तो हाई एरिया है, अपलिफ्टेड पार्ट है, नॉर्थ की तरह। हाँ मैम, ये अपर कोर्स में हो सकता है ना ऐसा ड्रेनेज? हाँ, अपर कोर्स में ही ज्यादा होगा ऐसा। तो और जहाँ स्मूथ लैंड है ना, जैसे इंडिया का नॉर्दर्न प्लेन है, फर्टाइल लैंड, मतलब सॉइल वाला इवन लैंड है, तो उसमें ऐसे ब्रांचेस ऑफ ट्री की तरह रिवर का फ्लो हो जाता है। ट्रिब्यूटरीज जो है वाकई आकर के मेन स्ट्रीम में ब्रांच की तरह मिलते जाते हैं, तो इसको कहते हैं डेंड्रिटिक पैटर्न। तो ये सब किस बात पे डिपेंड करता है, कि इस रॉक का स्ट्रक्चर कैसा है ना, जहां पर रॉक्स जॉइंट, हार्ड रॉक सॉफ्ट रॉक का जॉइंट है, वहां इस तरह का बन जाएगा। सॉफ्ट रॉक को काट के, हाँ सॉफ्ट रॉक को इरोड करके रिवर अपना रास्ता बना लेती है, और हार्ड रॉक बीच बीच में रह जाता है। तो यहाँ पे इस तरह से मेन स्ट्रीम और ट्रिब्यूटरी स्ट्रीम आके ऐसे मिलेगी। तो देखो, रिवर के पैटर्न कैसे बनेंगे ये कई बातों पे डिपेंड करता है। पहला हो गया स्लोप ऑफ लैंड, यहाँ देखो ना किन की बात पे रिवर का पैटर्न डिपेंड करता है, तो स्लोप ऑफ द लैंड, लैंड का स्लोप कैसा है। फिर अंडरलाइंग रॉक स्ट्रक्चर, वहां रॉक का स्ट्रक्चर कैसा है। हो सकता है कि पूरा पूरा हार्ड रॉक ही हो और सब ज्वाइंट से जुड़ा हुआ हो, या फिर हार्ड और सॉफ्ट रॉक का अल्टरनेट पार्ट हो, तो वो सब डिपेंड करता है कि रॉक कहाँ किस तरह के हैं, उस हिसाब से रिवर अपना डिजाइन या पैटर्न बनाते हुए फ्लो करती है। क्योंकि सॉफ्ट रॉक को रिवर जल्दी से इरोड कर लेगी और उसमें रास्ता बना लेगी। और तीसरी बात क्या है, क्लाइमेटिक कंडीशन ऑफ द एरिया, कि उस एरिया का क्लाइमेट कैसा है। क्लाइमेट से यहाँ मतलब है मेनली क्या, कि अगर बहुत रेनफॉल वाला एरिया है तो रिवर को बहुत वाटर मिलेगा और उस तरह से रिवर फ्लो करेगी, और अपने वॉल्यूम, ज्यादा वॉल्यूम ऑफ वाटर है तो उसका स्पीड, उसका स्ट्रक्चर सब उस पर डिपेंड करता है। तो देखो, तुम्हें तीन पार्ट मिले यहाँ पर, तीन फैक्टर्स, कि द स्ट्रीम्स विद इन अ ड्रेनेज बेसिन फॉर्म सर्टेन पैटर्न्स डिपेंडिंग ऑन द स्लोप ऑफ द लैंड। इसको नंबर वन लिखो, पेंसिल से मार्क कर लो, स्लोप ऑफ द लैंड। दूसरा क्या हो गया, मैम ये न्यू बुक में नहीं है, अंडरलाइंग रॉक स्ट्रक्चर न्यू बुक में नहीं है। अच्छा तो छोड़ दो उसे, तो तीन पॉइंट है बस, तुम ऐसे ही समझने के लिए सुन लो, कि डिपेंडिंग ऑन द लैंड, अंडरलाइंग रॉक स्ट्रक्चर एंड क्लाइमेटिक कंडीशन। चलो इससे आगे बढ़ते हैं, ये एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, पहले ही बता दिए थे। ये तो एस्ट्रोनॉमी है। हाँ ये पिछले बुक में था ये। अब तुम्हारा कौन सा टॉपिक है बताओ, हिमालयन रिवर से शुरू हो रहा है? यस मैम, यस मैम, यस मैम। तो देखो आज हम लोग एक कर लेते हैं, एक हिमालयन रिवर मतलब इंडस रिवर से हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं आज, ठीक है ना। तो हिमालयन रिवर के कुछ एग्जांपल बताओ मैम, गंगा, ब्रह्मपुत्र, यमुना, गंडक, घाघरा, गंगा, यमुना, इंडस, गंगा, यमुना, घाघरा, कोसी, गंगा, घाघरा, गंडक। तो देखो मेन मेन तो तीन रिवर हो गए, एक हो गया तुम्हारा इंडस, और एक है गंगा, और एक है ब्रह्मपुत्र, गंगा एंड ब्रह्मपुत्र। अब इसी तीनों रिवर के बहुत सारे ट्रिब्यूटरीज हैं जो उसको रिवर को आके ज्वाइन करते हैं।
तो ट्रिब्यूटरी के साथ मिला करके देखें तब एक रिवर सिस्टम कहा जाता है। जैसे गंगा के साथ अगर घाघरा गंडक कोसी कमला सब सबको देखें है ना, और जो पेनिनसुलर इंडिया से आके ज्वाइन करने वाले रिवर है जैसे चंबल बेतवा सिंध केन सबको मिलाते हुए देखें तो वो क्या कहलाएगा, गंगा रिवर सिस्टम कहलाएगा। तो गंगा रिवर सिस्टम का मतलब है कि उसके लेफ्ट बैंक से और राइट बैंक से आने वाले जितने ट्रिब्यूटरी हैं उसको ज्वाइन करने वाले उन सबको मिलाते हुए, समझ गए ना। तो उस पूरे एरिया को क्या कहते हैं, ड्रेनेज बेसिन ऑफ गंगा, एंड उस पूरे सिस्टम को कहते हैं गंगा रिवर सिस्टम। गंगा रिवर सिस्टम अभी हम लोग शुरू करते हैं यहाँ से, इंडस रिवर। इंडस रिवर लेक मानसरोवर के पास से शुरू होता है, ठीक है ना, तिब्बत में ये पड़ता है लेक मानसरोवर, और मानसरोवर से वेस्ट की तरफ फ्लो करते हुए और ये इंडिया में एंटर करता है लद्दाख डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, और लद्दाख डिस्ट्रिक्ट और अब तो लद्दाख यूनियन टेरिटरी हो गया, और जम्मू कश्मीर होते हुए ये फिर पाकिस्तान के तरफ जाता है। और चूंकि ये इसका माउंटेनस कोर्स है इसलिए इंडस रिवर बहुत डीप गॉर्ज बनाती है, पिक्चरस्क गॉर्ज। पिक्चरस्क गॉर्ज मीन्स वेरी ब्यूटीफुल वर्थ सीइंग, है ना, देखने लायक एकदम ये गॉर्ज बनाती है यहाँ पे। तो सेवरल ट्रिब्यूटरीज द जस्कर द नुब्रा श्योक हुंजा ज्वाइन इट इन कश्मीर रीजन। अब कश्मीर रीजन में जो ट्रिब्यूटरीज इंडस को ज्वाइन करते हैं उसके नाम अंडरलाइन करो, रिवर जस्कर, रिवर नुब्रा, रिवर श्योक और रिवर हुंजा, ये चार बड़ी रिवर इंडस को कश्मीर में ही ज्वाइन कर लेते हैं। और तुम पिछले लेसन में पढ़े थे ना कि पंजाब किसको कहते हैं, द लैंड ऑफ फाइव रिवर्स, तो वो एक अलग सेट ऑफ ट्रिब्यूटरीज है जिसमें क्या क्या है, रिवर सतलज, ब्यास, रावी, चिनाब एंड झेलम, ये भी इंडस को ज्वाइन करते हैं। तो पहले ये सारे रिवर सतलज में ज्वाइन कर लेते हैं और सतलज का ज्वाइंट वाटर फिर झेलम ये इंडस में ज्वाइन कर लेता है। तो अभी तुमको डायग्राम ये मैप में दिखाएंगे कि ये किस तरह से ज्वाइन करता है एक दूसरे को। तो सिर्फ कश्मीर में ये चार रिवर है, नाम रिपीट करो, और जिसको पंजाब कहते हैं लैंड ऑफ फाइव रिवर्स, वहां कौन कौन से रिवर ज्वाइन करते हैं बोलो, ठीक है। बियॉन्ड दिस द इंडस फ्लो साउथवर्ड इवेंचुअली रीचिंग द अरेबियन सी ईस्ट ऑफ कराची। अब इसके भी पहले देखो कश्मीर में ये बल्तिस्तान और गिलगित से फ्लो करते हुए, है ना, इंडस फ्लोज थ्रू बल्तिस्तान एंड गिलगित, जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है ना उसी में ये आता है बल्तिस्तान और गिलगित, एंड इमर्जेस फ्रॉम द माउंटेन्स एट एटॉक, और एटॉक के पास ये फिर से री इमर्ज होता है। तो और आगे बढ़ने पर इसके सतलज के सारे ट्रिब्यूटरीज के साथ ये मिल जाता है, ठीक है। तो ये यहाँ से देखो, एंड द झेलम ज्वाइन टुगेदर टू एंटर द इंडस नियर मिठानकोट इन पाकिस्तान। तो मिठानकोट के पास ये कन्फ्लुएंस होता है फाइव रिवर्स का, जिसे लैंड ऑफ पंजाब कहते हैं ना, मिठानकोट के पास ये सारे रिवर मिल जाते हैं इंडस में। तो इंडस का एक बहुत बड़ा कोर्स पाकिस्तान के अंदर है, इंडिया के लद्दाख और कश्मीर में इसका छोटा हिस्सा है और बड़ा हिस्सा किसमें है, पाकिस्तान में, और पाकिस्तान से फ्लो करते हुए साउथ वेस्ट की तरफ जाते हुए अरेबियन सी में ये ड्रेन कर जाती है जहां कराची के पास इसका डेल्टा बनता है। कौन से रिवर का, इंडस रिवर सिस्टम का। द इंडस प्लेन हैज अ वेरी जेंटल स्लोप, और पाकिस्तान में इसका स्लोप कैसा है, बहुत ही जेंटल है, मतलब फ्लैट लैंड है। विथ अ टोटल लेंथ ऑफ 2900 किलोमीटर द इंडस इज वन ऑफ द लॉन्गेस्ट रिवर इन द वर्ल्ड, है ना। लॉन्गेस्ट रिवर्स के अंदर इंडस का भी काउंट होता है, जैसे रिवर नाइल, रिवर मिसिसिपी मिसौरी, उसी में इंडस का भी काउंट होता है, ब्रह्मपुत्र भी उसी में काउंट होता है लॉन्ग रिवर में। अ लिटिल ओवर अ थर्ड ऑफ द इंडस बेसिन इज लोकेटेड इन इंडिया, अ लिटिल ओवर थर्ड, अ थर्ड मतलब एक तिहाई हिस्सा रिवर का, उससे थोड़ा सा ज्यादा इंडिया में है और बाकी मैक्सिमम किस में है, पाकिस्तान में।
राजस्थान स्टेट्स ऑफ जम्मू एंड कश्मीर हिमाचल प्रदेश एंड पंजाब एंड द रेस्ट इन द इन पाकिस्तान राइट तो उसके ट्रिब्यूटरीज ये सबको मिलाते हुए देखे तो हिमाचल प्रदेश पंजाब ये सब आ जाता है और मैक्सिमम एरिया इसका मैक्सिमम बेसिन किसके अंदर है तो पाकिस्तान के अंदर ठीक है अब देखो अकॉर्डिंग टू द रेगुलेशंस ऑफ द इंडस वाटर ट्रीटी है ना रिवर वाटर पे समझौता होता है दो देशों के बीच में ट्रीटी होती है तो इंडिया पाकिस्तान के बीच में भी इंडस वाटर के यूज को लेकर के ट्रीटी हुआ है India can use only 20% of the total water carried by Indus River system. This water is used for irrigation in Punjab, Haryana, and the southern and the western parts of Rajasthan. So India 20% water use कर सकता है और बाकी 80% उधर है पाकिस्तान के flow है ना लेकिन India 20% भी नहीं use कर पाता है ठीक है ना उतना भी maximum नहीं use कर पाता है लेकिन वो इतना कर सकता है ठीक है ना तो कौन कौन से स्टेट्स बेनिफिटेड होते हैं इरिगेशन के लिए कैनाल इरिगेशन में पंजाब हरियाणा राजस्थान ठीक है ना तो एक क्वेश्चन लिखो तो फटाफट अब टाइम हो जाएगा तुम्हारा इंडस के ऊपर डिस्क्राइब रिवर इंडस अंडर फॉलोइंग हेडिंग्स Describe Indus River system under following headings. Number A, its source and mouth. उसका source क्या है और mouth क्या है? तो source लिखना near Lake Mansarovar और mouth में लिखोगे Arabian Sea. Repeat the question. Describe Indus River system under following headings. Number A, source and mouth. Number B, tributaries. Indus के सारे tributaries के नाम लिखना कि कश्मीर में कौन कौन से tributaries हैं और land of Punjab में कौन कौन से tributaries हैं. Repeat. Point number C, length. Yes, ma'am. है ना तो point number A हो गया source and mouth. Point number B है क्या है बताओ? Tributaries. And point number C? Length. Length of 2900 kilometers. और चौथा लिखो basins. Basin का area कौन कौन सा है? तो तुम पूरा लिखोगे जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा. हाँ, यहाँ तक लिखोगे. Northern part of Rajasthan तक. यहाँ तक है इसका tributary का effect. है ना? यहाँ तक कैनाल इरिगेशन होता है तो ये सारा इसका बेसिन हुआ एकदम यहाँ से लेके कश्मीर से लेके लद्दाख से लेके पूरा यहाँ तक राजस्थान के नॉर्दर्न पार्ट तक तो इतने स्टेट्स के नाम लिख देना इसके अंदर यस मैम ठीक है तो आज का क्लास बस इतना ही थैंक यू मैम